हाय फ्रेंड्स, डॉक्टर आरती सिन्हा हियर। और आप जो ये खूबसूरत बोल देख रहे हैं, ये सिंगिंग बोल है आपके लिवर को हील करने के लिए। आप में से अक्सर लोग सोचते हैं कि हमें लिवर को हील करने की आवश्यकता क्या है, लेकिन हम में से हर किसी को बहुत आवश्यक है अपने लिवर को हीलिंग देना, क्योंकि आपका जो लिवर है ये आपके गुस्से को स्टोर करता है। अगर ऑलरेडी आपका टेम्परामेंट ऐसा है कि आपको गुस्सा बहुत आता है, तो अपने लिवर का जरूर ध्यान रखिए। एल्कोहल कैन प्ले विथ योर लिवर। इसी तरह रिसेंटमेंट, दुनिया से शिकायतें, ये सारी चीजें इमोशंस के फॉर्म में लिवर में इकट्ठी होती हैं। दिस सिंगिंग बोल कैन हील योर लिवर, सो टेक केयर ऑफ योर लिवर और साउंड हीलिंग के जरिए अपने लिवर को हमेशा हील करते रहिए। देखिए ये खूबसूरत बोल किस तरह से आपके लिवर को हील कर सकती है। दीज आर द ब्यूटिफुल साउंड्स। 45 minutes session of liver healing can heal your liver well. Stay healthy, stay blessed.